हमारी मेहनत बेकार की और तू खुश हो रहा है। हमारी मेहनत बेकार दी। बेचने के लिए गाड़ी में महंगे पड़ते हैं ना, इन्होंने हमारा काम भी कर दिया और टाइम भी बचा दिया। चल बेटा, इन्हें लेकर मंडी चलते हैं। अभी क्या हो रहा है? इसके तुम्हें हटा नहीं दूंगा, देने को दे, वरना यहाँ नहीं बच पाएगा। ऐसा मत करो भैया, देखो तो कितना अच्छा पालक है, थोड़ा पैसा ज्यादा दिलवा दो। एक पैसा ज्यादा नहीं मिलेगा। बेटा, आज तक उगाया है, एक पत्ता भी नहीं खाया है, 2,000 तो बढ़ा दो।